टॉपिक है माइक्रोवेव ट्यूब्स का पहला, लिमिटेशन ऑफ कन्वेंशनल ट्यूब्स एट माइक्रोवेव फ्रिक्वेंसीज। कन्वेंशनल ट्यूब्स जो कि यूजफुल होते हैं बिलो माइक्रोवेव फ्रिक्वेंसीज के कुछ लिमिटेशंस होते हैं जो कि कन्वेंशनल ट्यूब्स हम यूज नहीं कर सकते माइक्रोवेव फ्रिक्वेंसीज पर। वो लिमिटेशन है लीड इंडक्टेंस इफेक्ट, इंटर इलेक्ट्रोड कैपेसिटेंस इफेक्ट, ट्रांजिट टाइम इफेक्ट, गेन बैंडविड्थ लिमिटेशन, इफेक्ट ड्यू टू RF लॉसेस, लास्ट वन इज रेडिएशन लॉसेस। पहला है लीड इंडक्टेंस इफेक्ट। ट्रायोड है जिसमें 3 पिन होते हैं, प्लेट, ग्रिड और कैथोड। यहाँ इंडक्टेंस है ग्रिड के अक्रॉस Lg, प्लेट है उसके अक्रॉस है Lp और कैथोड के अक्रॉस है Lk। जो रिएक्टेंस होता है इंडक्टेंस का वो XL इक्वल टू होता है 2πfL। यदि हम फ्रिक्वेंसी बढ़ाते हैं तो रिएक्टेंस क्या है, इंडक्टर का इंक्रीज करेगा। इससे क्या होगा कि जो इम्पीडेंस है पर्टिकुलर पिंस पे वो क्या होगा, बहुत ज़्यादा होगा। तो यदि मान लीजिए यहाँ पे हम जो वोल्टेज अप्लाई कर रहे हैं तो उसकी वैल्यू पर्टिकुलर यहाँ इस पार्ट पे क्या होगा, ज़्यादा आफ्टर द इंडक्टर एट दिस पॉइंट। तो जो यहाँ पे A पॉइंट लिया गया है और यहाँ पे B, A पॉइंट पे क्या होगा, जो पोटेंशियल की वैल्यू है ज़्यादा होगी एट पॉइंट B से। तो A पॉइंट पे पोटेंशियल ज़्यादा है तो जो हम इनपुट है जो अपीयर होगा इस पॉइंट पे वो क्या होगा, लेस देन होगा जो इनपुट हम अप्लाई कर रहे हैं, यहाँ पे वोल्टेज अप्लाई कर रहे हैं एट पॉइंट A पर। जिसकी वजह से क्या होगा, ट्रायोड का जो गेन है वो रिड्यूस हो जाएगा फ्रिक्वेंसी बढ़ाने पे। अब जो इंडक्टर का इंडक्टेंस L इक्वल टू क्या था, L अपॉन म्यू A। L क्या होगा, लेंथ ऑफ द पिन, म्यू परमिएबिलिटी और A एरिया। तो यदि हम लेंथ है जो पिंस की उसको डिक्रीज कर दें, एरिया बढ़ा दें, तो जो इंडक्टर का इंडक्टेंस है वो डिक्रीज हो जाएगा। तो इससे क्या है कि जो इफेक्ट है लीड इंडक्टेंस का उसको हम मिनिमाइज कर सकते हैं ट्रायोड में। और यदि इंडक्टेंस की जो वैल्यू ज़्यादा होगी तो क्या होगा, पावर हैंडलिंग कैपेसिटी कम हो जाएगी। पावर हैंडलिंग कैपेसिटी, तो ये भी एक लिमिटेशन है कन्वेंशनल ट्यूब्स का। दूसरा पॉइंट है इंटर इलेक्ट्रोड कैपेसिटेंस इफेक्ट। इंटर इलेक्ट्रोड कैपेसिटेंस इफेक्ट जो कि 2 इलेक्ट्रोड्स के बीच में होता है, डिफरेंट इलेक्ट्रोड्स या पिन के बीच में होता है, उसे बोलते हैं इंटर इलेक्ट्रोड कैपेसिटेंस इफेक्ट। यहाँ पर ट्रायोड लिए गए 3 पिन है, प्लेट, ग्रिड एंड कैथोड। इंडक्टेंस यहाँ पे जुड़ा हुआ है Lg, Lp एंड Lk। अब जो कैपेसिटेंस है ग्रिड और प्लेट के बीच में वो Cgp है, प्लेट और कैथोड के बीच में Ckp है, ग्रिड और कैथोड के बीच में Cgk है। अब जो रिएक्टेंस है कैपेसिटेंस का वो Xc इक्वल टू क्या होता है, 1/2πfc। यदि हम फ्रिक्वेंसी बढ़ाते हैं तो रिएक्टेंस क्या हो जाएगा, कैपेसिटेंस का डिक्रीज हो जाएगा। तो एक पर्टिकुलर फ्रिक्वेंसी पे Xc की वैल्यू क्या होगी, काफ़ी कम हो जाएगी। तो जिसकी वजह से क्या होगा, जो रिएक्टेंस है कैपेसिटेंस का वो निग्लिजिबल हो जाएगा, यानी ये जो है इलेक्ट्रोड्स के बीच में कैपेसिटेंस शॉर्ट हो जाएगा। तो जिससे क्या होगा, जो इनपुट है वो डायरेक्टली अप्लाइड हो जाएगा आउटपुट पे विदाउट एनी गेन। तो ये भी इसकी वजह से क्या होगा कि जो ये गेन नहीं होगा, तो ये एक लिमिटेशन है जिससे कि क्या होता है, इफ़िशियंसी कम हो जाती है, ट्यूब्स की इफ़िशियंसी कम हो जाती है। तो अब हम जानते हैं कि C इक्वल टू जो कैपेसिटेंस होता है एप्सिलॉन A अपॉन D। एप्सिलॉन परमिटिविटी हो गया, A एरिया और D डिस्टेंस है बिटवीन द इलेक्ट्रोड्स। अब एरिया की वैल्यू यदि हम कम कर दें और D की वैल्यू बढ़ा दें तो C की वैल्यू क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, जिससे कि रिएक्टेंस की वैल्यू थोड़ी बढ़ जाएगी। रिएक्टेंस की वैल्यू थोड़ी सी बढ़ जाएगी तो क्या है कि हम इस इफेक्ट को मिनिमाइज कर सकते हैं। तो इफेक्ट को मिनिमाइज करना है तो हमें क्या करना होगा कि कैपेसिटेंस की वैल्यू को कम करना होगा।